ठीक है बेटा, इसको देखना पड़ेगा ये कहाँ गया। मैं इसको छोड़ूंगी नहीं, ये कहीं गया होगा तो। अरे ये मेरे बेटे की टोपी यहाँ क्या कर रही है, मैं देखती हूँ। बचाओ बचाओ मेरे बेटे को, कोई बचा लो भाई, किसी ने बचा लो। मम्मी को आज मैं बताऊंगा कि मैं यहाँ पर छुप गया हूँ, टोपी यहाँ पर बहा देता हूँ। ठीक है, मेरा बेटा वहाँ कैसे भाग गया, मैं छोड़ूंगी नहीं उसको, कहीं भी चला गया होगा ज़रूर मारूंगी। मैं कचरा जल्दी से बीन लेता हूँ और जाके बेच देता हूँ ये सारा कचरा एक साथ उठा के। ये भाई यहाँ पर कचरा फेंक रहा है, भाई मेरे को दे दो ये कचरा। अरे नहीं बेटा, मैं नहीं दे सकता हूँ, नहीं मुझे चाहिए। ठीक है बेटा, तुम ले लो ये। थैंक यू अंकल।